Hello everybody, welcome to Kingdom of Learning. So I'm back here with my new video on my new playlist Learning from Life, because I think for the last so many days I haven't uploaded any video on that. So before I start my video, let me tell you, means I think you must be wondering that the background of my video is looking different now. So here I want to tell you that now I have created a mini studio for myself so that I can upload videos regularly, because before that I was doing shooting of my videos in my living room, and that is not feasible all the time, means every time somebody is there and all. So now I have created, actually this was the study room of my son, and I have changed it into a small studio where I can close myself and do my recording. So if you want to know how I have changed this room into this mini studio, you can check out my another channel. I have started a new channel. The name of that channel is Life Bites, and you can, I'll provide you the link in the description box. You can check out there that how was this room looking earlier and how is it looking like now. So okay, so now we will start our today's topic. So actually today I'm going to talk on a very serious matter that is related to girls. So I hope you must have understood why I'm talking about that matter. क्योंकि अभी recently हमारी society में, हमारे country में ऐसे incidents हुए हैं कि जिनकी वजह से मैं ये video बनाने पे मजबूर हो गई. Means actually मैं गर्ल्स को लेके कुछ और टॉपिक सोचा था मैंने, बट अभी कुछ ऐसे ये जो इंसिडेंट्स हुए हैं, जो हैदराबाद रेप केस हुआ है या उन्नाव रेप केस हुआ है, तो आई थॉट आई शुड एड्रेस द गर्ल्स. मींस बीइंग अ वुमेन, बीइंग अ टीचर, आई थॉट इट्स माय ड्यूटी टू गाइड द गर्ल्स रिलेटेड टू दीज थिंग्स. सो एक्चुअली व्हाट इज हैपनिंग इन आवर सोसाइटी, we have no means, we can't question anybody for that ki why are these things happening in our society. Ho raha hai, but means just so many years back that Nirbhaya case was there, and every day so many rape cases are reported in our country. So here I'm not going to talk about the causes ki uske reasons kya hain, causes kya hain, use kaise roken, kya kare government, kya kare पॉलिटिशियंस, क्या करें, बिकॉज आई डोंट एक्सपेक्ट एनीथिंग फ्रॉम एनीबडी. सो हियर आई जस्ट वॉन्ट टू से अ वर्ड ऑफ कॉशन टू ऑल द गर्ल्स, मीन्स डोंट एक्सपेक्ट एनीबडी टू हेल्प यू. आप अपनी हेल्प खुद करना सीखें. मीन्स ऑल द गर्ल्स शुड हैव सम सेल्फ प्रोटेक्शन, यू कैन से मैथड्स, कि आपको अगर भगवान ना करे किसी ऐसे सिचुएशन में कभी आप फंसते हैं, तो आपके पास अपने पास कुछ टेक्निक्स होनी चाहिए कि आप अपने आप को बचा सकें. तो अब वो टेक्निक्स क्या है कि वो हर गर्ल में होनी चाहिए, बिकॉज नाउ आर डेज वी कांट ट्रस्ट एनीबडी. मींस बीइंग गर्ल्स यू हैव टू बी वेरी मच अलर्ट एंड अटेंटिव. सबसे पहला तो पॉइंट ये है कि आपको अपने फ्रेंड्स, जिनके साथ आपकी फ्रेंडशिप है, जिन लड़कों के साथ आप घूमते फिरते हैं, आपको उनकी पहचान होनी चाहिए. आपको पता होना चाहिए कि वो किस तरह के इंसान हैं. मींस बीइंग अ वुमेन, आई थिंक ऑल गर्ल्स हैव दैट सिक्स्थ सेंस. मींस फ्रॉम द वे अ मैन और अ बॉय लुक्स एट यू, यू कैन अंडरस्टैंड कि वो किस तरह का इंसान है. और अगर आपको जरा सा भी लगता है कि वो इंसान ठीक नहीं है, मीन्स उसकी नीयत ठीक नहीं है, तो जस्ट मेंटेन डिस्टेंस, कीप अवे फ्रॉम दैट पर्सन. मीन्स यू डोंट हैव टू गो एनीवेयर विद दैट पर्सन, यू डोंट हैव टू ट्रस्ट दैट पर्सन एट ऑल. सेकेंड पॉइंट इज ऑल द गर्ल्स मस्ट लिसन टू देयर पेरेंट्स. कि अगर आपके पेरेंट्स आपको बोल रहे हैं कि कोई लड़का ठीक नहीं है, I'm not against friendship of girls and boys, because you are reading in co-ed schools, you are studying in colleges, everywhere you have to be in contact with others. But listen to your elders.
means just believe in them because they are more experienced than you. If they are telling you that somebody is not right for you, there must be some reason. Third point is avoid going out at night. Means लोग ये कहते हैं कि लड़कियों को क्यों मना करें हम, क्यों ना जाए वो बाहर, ये सब कहने की बातें हैं. हम किसी के भी ऊपर ट्रस्ट नहीं कर सकते. हमें सेल्फ डिफेंस करना है, हमें अपने आप को प्रोटेक्ट करना है. तो प्रोटेक्ट योर सेल्फ, अवॉइड गोइंग आउट अलोन एट नाइट. बट इफ इन सम इमरजेंसी, इफ एनी सिचुएशन इज देयर लाइक दैट डॉक्टर इन हैदराबाद, मीन शी वॉज अ डॉक्टर, शी हैड गॉन फॉर हर वर्क. तो सच थिंग्स आर इनएविटेबल. ऐसी सिचुएशन से आप नहीं बच सकते, आपको काम भी करना है, आपको सब कुछ करना है. तो अगर आपको ऐसे टाइम में रात के टाइम बाहर जाना ही है तो आप अपने साथ कुछ ना कुछ सेल्फ प्रोटेक्शन के लिए रख के चलें. आई मीन टू से देर आर सो मेनी सेल्फ प्रोटेक्शन वेपन्स इन द मार्केट, सो डू परचेज वन वेपन. मीन्स हम क्यों वेट करें कि कुछ हो उसके बाद हम प्रोटेक्शन लें. आई थिंक ऑल गर्ल्स मस्ट कीप दीज पॉइंट्स इन माइंड कि कुछ भी आप अपने पास कुछ तो ऐसा रखें कि अगर कुछ प्रॉब्लम आती है तो आप अपने आप को सेव कर सकें. इसमें सबसे बढ़िया जो चीज है आई थिंक वो एक चिली पाउडर आता है. तो ऑल गर्ल्स प्लीज मेक इट अ पॉइंट एंड इफ पेरेंट्स आर वॉचिंग दे शुड ऑल्सो आस्क देयर गर्ल्स टू कीप एटलीस्ट वन स्मॉल बॉटल ऑफ दैट चिली पाउडर. I think that may be very useful because if these people who are just you can say ki rakshasi hain, wo ek tarah ke, agar aapka kabhi inse vaasta padta bhi hai, वैसे तो I think ki situation ke upar depend karta hai. We can't say ki kya hota hai, kis situation mein aisi jo ghatnaye hain wo ho jati hain, lekin hame protection to apna self protection leke chalna chahiye. कि पेरेंट्स को अपनी डॉटर्स को ट्रेन करना चाहिए, उनको कुछ ना कुछ ऐसी चीज कोई हेल्प देनी चाहिए कि ताकि वो कुछ हद तक अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकें. आई थिंक जो गवर्नमेंट ये मींस ये फोन पे बनते हैं सम मींस सम नंबर्स आर गिवन कि यू कॉल हियर दिस, आई डोंट फाइंड देम टू बी यूजफुल. अगर ये सब होता तो आज जितने हमारे कंट्री में इतने रेप केसेस, इतने क्राइम्स हो रहे हैं, वो सब नहीं होते. सो इन सब से बचने का एक ही तरीका है कि गर्ल्स को अपने ऊपर विश्वास होना चाहिए, उनको सेल्फ प्रोटेक्शन के मेथड्स आने चाहिए. अब मेरा फोर्थ पॉइंट है कि सभी गर्ल्स को कुछ ना कुछ सेल्फ डिफेंस टेक्निक्स जो है ट्रेनिंग लेनी चाहिए कि कुछ हद तक तो आप अपने आप को प्रोटेक्ट कर सको, इतना तो उन क्रिमिनल्स को कंट्रोल कर सको कि आप पुलिस को या किसी को बुलाने के लायक रह सको. तो सभी पेरेंट्स से एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज गेट योर गर्ल्स गेट दिस ट्रेनिंग इन सेल्फ डिफेंस. स्कूल्स में कॉलेजेस में भी ये सिखाया जाता है, और अगर नहीं सिखाया जाता तो आप प्लीज उनको जहां जैसे अगर आप उनको ट्यूशंस में कोचिंग में पढ़ाई में भेजते हैं, उसी तरह आप अपनी डॉटर्स को सेल्फ डिफेंस की क्लासेस में भी भेजिए. और यहां पर एक और वर्ड ऑफ कॉशन है कि गर्ल्स इफ यू आर गोइंग फॉर सेल्फ डिफेंस देन ऑल्सो यू हैव टू बी वेरी केयरफुल. मीन्स इट विल बी प्रेफरेबल दैट यू टेक इट फ्रॉम फीमेल ट्रेनर्स. डोंट मीन्स आई एम नॉट ब्लेमिंग ऑल द मेन ओवर हियर, बट आई एम जस्ट टॉकिंग अबाउट द सेफ्टी ऑफ गर्ल्स. सो गर्ल्स बी केयरफुल, प्रोटेक्ट योर सेल्फ, protect your family also, and just adopt certain measures, certain methods, and save your life because you are very precious. So here I just want to say parents are also very much worried about the safety of their daughters. So the only method is to make them strong enough to handle any such situation. So I hope you must have understood what I mean to say. So if you think my words are useful, please share this video with maximum number of people, with all the parents, with all the girls, so that they can be benefited.
So if you haven't subscribed to my channel yet, please subscribe to it. So thank you very much for watching the video.